الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحج أشهر معلومات اسلامی اور دینی بھائیوں اور محترم اساتذہ اکرام، آج میں آپ کے سامنے تقریباً 84 یا 85 دن کے بعد حاضر ہوا، یعنی تقریباً 3 مہینے ہونے کے قریب ہیں، لیکن کچھ لوگ سوچ رہے ہوں گے کہ میں اس لمبی مدت میں کہاں رہا، جمعہ کے لیے کس لیے حاضر نہیں ہو سکا۔ ویسے کچھ احباب اور کچھ چاہنے والے جانتے ہیں، لیکن ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت بڑی تعداد ایسی ہو جو اس کی وجہ نہ جانتی۔ جس طریقے سے اللہ رب العزت نے پچھلے ایام میں بہت سارے لوگوں کو کرونا وائرس میں مبتلا کیا اور بہت سارے انسانوں کی ان ایام میں آزمائش ہوئی، امتحان ہوا، اور ایک بہت بڑی تعداد ایسی ہے، خواہ وہ ہمارے رشتہ دار رہے ہوں، ہمارے دوست و احباب رہے ہوں، ہمارے گھر کے افراد رہے ہوں، جو پچھلے ایام میں موجود تھے ہمارے درمیان اور آج ہمارے درمیان موجود نہیں ہے، ان کے اوپر یہ بڑی آزمائش آئی کہ وہ بیماری سے شفا یاب نہیں ہو سکے۔ ایسے لوگوں کے لیے ہمیں دعا کرنی چاہیے، دعا کرتے ہیں کہ اللہ رب العزت ایسے تمام مسلمانوں کو جن کی اس وائرس کی وجہ سے وفات ہوئی ہے ان کو شہادت کا درجہ عطا فرمائے اور ان کو شہید کی حیثیت سے قبول فرمائے، اور میرے اوپر اور میرے جیسے اور بہت سارے افراد ہیں جن کو اللہ رب العزت نے اس بیماری سے شفا یابی عطا فرمائی۔ اس کے لیے میں اللہ رب العزت کا بہت زیادہ اور اس کا شکریہ ادا بھی نہیں کیا جا سکتا ہے، اس کا شکر گزار ہوں، اور ان تمام احباب کا شکر گزار ہوں جنہوں نے اپنی دعاؤں میں یاد کیا شفا یابی کے لیے، اپنی دعاؤں سے نوازا اور اللہ رب العزت نے ان کی دعائیں میرے حق میں قبول فرمائی، جس کی وجہ سے آج میں آپ کے سامنے پھر سے موجود ہوں۔ تو بہرحال اللہ رب العزت کی آزمائش کب تک ہونی ہے، بندوں کا امتحان کب تک لیا جانا ہے، یہ تو کوئی نہیں جانتا ہے، لیکن ہمیں اس بیماری کے تعلق سے ابھی ایک پریشانی، یہ بیماری ختم نہیں ہوئی، کم ضرور ہوئی ہے
लेकिन ये परेशानी अभी मौजूद है, खत्म नहीं हुई है। इसलिए जरूरत इस बात की है कि हम एहतियात से काम लें। जो एहतियाती तकाजे हैं और जो जरूरी हिदायत हैं उन पर अमल करने की कोशिश करें, और एहतियात के बावजूद अगर हम इस परेशानी में मुब्तला होते हैं तो ये अल्लाह रब्बुल इज्जत का फैसला है, वो जिसको चाहे मुब्तला कर सकता है, कितनी ही एहतियात बरते वो अलग मसला है। तो हमें, हम इस बात के पाबंद हैं कि हमें एहतियात करनी चाहिए। ये हमारे शरीयत का, दीन का तकाजा है। और जो मौजूदा सिस्टम और निजाम है सेहत का, उसका भी तकाजा है कि हम एहतियात से काम लें, मास्क लगाएं, सोशल डिस्टेंसिंग रखें और दीगर जो एहतियाती तदाबीर है, और अगर कोई मुब्तला हो जाए तो उसको सब्र का मुजाहरा करना चाहिए। अल्लाह रब्बुल इज्जत ये बीमारियां, ये परेशानियां हमारे लिए इसलिए लाता है, बहुत सारे मकासद है, ताकि हम अल्लाह से दूर हो गए, करीब हो जाए, और हमारी गलतियां गुनाह अल्लाह ताला दुनिया ही में माफ करना चाहता है, या फिर अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे दर्जात इस बीमारी के जरिए से बुलंद करना चाहता है। ये हर मोमिन और मुसलमान को यह बात समझ लेनी चाहिए कि हमारे लिए इस परेशानी में भी खैर है अल्लाह ताला के यहां, और अगर इसका शिकार होकर वफात हो जाए उसमें भी हमारे लिए अल्लाह रब्बुल इज्जत ने खैर रखी है। तो ये तो मसला था इस परेशानी का और मेरे हाजिर ना होने का। हम जिन अयाम से गुजर रहे हैं और जिस महीने से गुजर रहे हैं, उस महीने का नाम ज़िलक़ादा है। ये अरबी जबान का लफ्ज है, और आज इस महीने की 7 तारीख है, 7वां दिन है इस महीने का। तो ये हमारा जो इस्लामी कमरी साल है उसका 11वां महीना है, और अगला जो महीना आएगा उसके साथ हमारा इस्लामी साल या कमरी साल खत्म हो जाएगा। तो आज 7 तारीख, इसी के ताल्लुक से मुझे कुछ बातें आज आपके सामने पेश करनी है। तो सबसे पहले तो इसके नाम के सिलसिले में हम समझ लें कि इस महीने का नाम क्या है, इसका माना और मफहूम सरसरी तौर से जान लें कि क्या है। इस महीने का नाम ज़िलक़ादा है। ये अरबी जबान के 2 लफ्जों से बना है, ज़ी या ज़ू। असल तो ज़ू है ज़िलक़ादा, और अरबी कायदे की रूह से उसकी हालत बदलती रहती है। तो ये 2 लफ्जों से मुरक्कब है, पहला लफ्ज है ज़ू और दूसरा लफ्ज है क़ादा। अब कहेंगे आप ज़ू का क्या माना होता है अरबी जबान के अंदर, उर्दू में उसको जिसके लिए आप वाला कहते हैं, साहिब कहते हैं, अहल कहते हैं, ये माना होता है। मालिक के माना में भी ये लफ्ज इस्तेमाल होता है, लेकिन अरबी जबान में ये लफ्ज इजाफत ही के साथ इस्तेमाल होता है। इजाफत इसके लिए जरूरी है। और अरबी जबान जानने वाले जो हजरात हैं, इसके और भी बेशुमार अहकाम मौजूद है, पढ़ने के एतबार से, लिखने के एतबार से, बोलने के एतबार से। और दूसरा लफ्ज इसके अंदर जो आया हुआ है वो क़ादा है। क़ादा किसे कहते हैं, इसके क्या माना है? ये कहा जाता है कि ये अरबी जबान में एक ऐसा इस्म है जिससे किसी काम के एक दफा करने की बात मालूम होती है, और ये माफूज है क़ादा या कुदो कूद से। कूद के माने अरबी जबान में होते हैं बैठने के। तो गोया कि आप ये समझ सकते हैं कि ज़िलक़ादा का मतलब हुआ वो महीना जो बैठने वाला है। अब क्या चीज उसमें बैठने वाली है वो अलग बात। और क़ादा के और भी माना उलमा ने बयान किए हैं। पहले तशहुद में हम बैठते हैं तैयार पढ़ने के लिए, उसको क़ादा उला कहा जाता है। दूसरे तशहुद में बैठते हैं उसको क़ादा सानिया कहा जाता है। इसी तरीके से सवारी को भी क़ादा कह दिया जाता है, चूंकि इंसान उस पर बैठता है। और इसी तरीके से जो दरी, जो गालीचा, जो कालीन जिस पर हम बैठे हुए हैं, इसको भी क़ादा का नाम दे दिया जाता है। आखिर अहले अरब के यहां इस महीने को इसका नाम क्यों दिया गया है, इसकी वजह तस्मिया क्या है, वो भी आप सुन लें।
कि बैठने का इसमें क्या मफहूम होता है, तो उलमा ने लिखा है अरब के लोग इस महीने में ज़िलक़ादा के महीने के अंदर अहले अरब तिजारत और कारोबार बंद कर दिया करते थे, उसके लिए सफर नहीं किया करते थे। इसी तरीके से जंगो कताल के लिए भी सफर नहीं किया करते थे। तो गोया कि वो लोग अपनी ये सारी सरगर्मियां बंद करके बैठ जाया करते थे, इसलिए कि उनकी जिंदगी तो खाना बदोशाना जिंदगी थी, चलते फिरते रहते थे, लेकिन ये बैठ जाया करते थे। और एक वजह उलमा ने और जिक्र की है कि चूंकि इस महीने के बाद हज का महीना आने वाला है, हज के महीने की हज की तैयारी करने के लिए भी ऐसा किया करते थे। तो ये माना ये हुआ कि अहले अरब चूंकि इस महीने में अपनी सारी सरगर्मियां बंद करके बैठ जाया करते थे या हज की तैयारी शुरू कर दिया करते थे, इस वजह से इसका नाम ज़िलक़ादा या ज़ुल्क़ादा रखा गया है। अब सवाल पैदा होता है कि आखिर इसके और भी नाम उनके यहां मौजूद है या नहीं है। उलमा ने इस्लाम से पहले का जो जमाना है उनके इस महीने के और भी नाम जिक्र किए, लेकिन चूंकि हदीस के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने का नाम इसके अलावा और दूसरा जिक्र नहीं फरमाया है, तो हमें इतना समझना चाहिए कि ये महीना इसका नाम ज़िलक़ादा है और शरीयत की नुसूस में यही वारिद है, इसलिए मैं वो नाम जिक्र आपके सामने नहीं करना चाहता हूं। हां, एक बात जिक्र करना चाहूंगा कि हमारी उर्दू जबान में अगरचे ये नाम कैलेंडर के कैलेंडरों में लिखा जाता है ज़िलक़ादा या ज़िलक़ादा लिखा जाता है, लेकिन इस महीने का एक दूसरा नाम भी है और उसको लोग कहते हैं खाली। खाली का महीना चल रहा है, खाली के महीने की आज 7 तारीख है, या जब ज़िलक़ादा का चांद नजर आता है तो कहते हैं कि खाली का चांद नजर आ गया। और ये नाम किसने दिया है इस महीने को, इसके सिलसिले में बाद लोग जिक्र करते हैं कि ये नाम मशहूर हिंदुस्तान का हुक्मरान जहांगीर और उसकी सबसे चहेती बीवी मलका नूर जहां ने इस महीने को खाली का नाम दिया था। अब सवाल ये पैदा होता है कि आखिर किस वजह से इस महीने को उसने खाली का नाम दिया, या तो ये वजह रही हो क्योंकि इससे पहले जो महीना है उसके अंदर ईद उल फित्र है, ईद उल फित्र से पहले जो महीना है रमजान है, और इस महीने के बाद जो महीना आता है उसके अंदर हज है और ईद उल अज़हा है, दरमियान में जो महीना है इसमें कोई इस्लामी तकरीब नहीं है, हो सकता है इस वजह से उसको खाली का नाम दिया हो। या बाज लोगों ने कहा है कि इस महीने को खाली इसलिए कहा गया है कि इस महीने के अंदर कोई खैर और बरकत नहीं है, एक तसव्वुर लोगों के यहां यह भी पाया जाता है, इसलिए इससे पहले का जो महीना है शव्वाल का उसमें शादी ब्याह और खुशी की तकरीबात अंजाम दे लेते हैं, इस महीने में शादी करने से ब्याह करने से और कोई खुशी की तकरीब करने से बचने की कोशिश करते हैं, कहते हैं कि ये खाली है, इसमें कोई खैर नहीं है, कोई बरकत नहीं है। या वाज़ेह अल्फाज में मैं कहूं तो ये नहुसत वाला महीना है, ये तसव्वुर इंतहाई खतरनाक है और हमारी शरीयत के तसव्वुर के खिलाफ है। इस्लाम के अंदर कोई महीना नहुसत वाला नहीं है, तो ये समझना चाहिए भैया ये कि खैर व बरकत से ये महीना खाली है, वो बात मैं इसकी फजीलत आगे चल के मैं जिक्र करना चाहूंगा कि आखिर इस महीने की फजीलत क्या है, अहमियत क्या है, इस महीने का मकाम और मर्तबा हमारी शरीयत के अंदर क्या है। सूरह तौबा की आयत नंबर 36 मैं इससे पहले इसी मेंबर से कई दफा पेश कर चुका हूं, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ऐलान किया है कि महीनों की तादाद 12 हुआ करती है, उनमें से 4 महीने हुर्मत वाले एहतराम वाले अदब वाले हैं, उनमें से एक महीना जो अदब वाला है एहतराम वाला है और हराम महीनों की जिससे इब्तिदा होती है वो ज़िलक़ादा है। ज़िलक़ादा, ज़िलहिज्जा, मुहर्रम ये 3 महीने हुर्मत वाले हैं।
और उसके बाद एक रजब है, चौथा महीना यह हुरमत वाला है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मशहूर हदीस है, उसमें भी आपने इसकी सराहत फरमाई है, वजाहत फरमाई है कि ये चार महीने हुरमत वाले हैं, एहतराम वाले हैं। और खुसूसियत के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हुक्म फरमाया फला तज़लिमू फीहिन्ना अनफुसकुम, इन महीनों के अंदर हमारी जानिब से कोई जुल्म नहीं होना चाहिए, ज्यादती नहीं होनी चाहिए, दस्त दराजी नहीं होनी चाहिए, किसी के हुकूक गसब करें और लोगों को तंग करें, परेशान करें, ये सारी चीजें आम अय्याम में मना है, लेकिन खुसूसियत के साथ इन अय्याम में ताकीद की गई है। इसलिए हमें हमारे जहन में ये बात रहनी चाहिए कि हम किन अय्याम से गुजर रहे हैं। अगर हम पिछले अय्याम में जराइम से, गुनाहों से, गलतियों से अपने आप को बचाने की कोशिश नहीं करते रहे तो कम से कम इन महीनों का आदर करते हुए, एहतराम करते हुए हमें इन सारी चीजों से बचने की कोशिश करनी चाहिए। और इसके अलावा अल्लाह रब्बुल इज्जत का इरशाद है, जैसे कि मैंने आपके सामने आयत पढ़ी, अल हज व अशहरुल मालूमात, हज के महीने मुतय्यन है, मालूम है, इंसान हज जिस महीने में चाहे नहीं कर सकता है, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उसके महीने मुकर्रर फरमा दिए। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी वजाहत फरमा दी है कि हज के महीने ये मुकर्रर किए गए। वो हज के महीने कौन कौन से हैं? शव्वाल का महीना है, उसके बाद ये जो महीना ज़िलक़ादा चल रहा है, ज़िलहिज्जा चल रहा है, ये तीन महीने हज के महीने हैं। आप इन महीनों में हज का सफर करें, हज के लिए एहराम बांधें, आप चाहे किसी भी महीने में हज का एहराम बांधने, ऐसा करना आपके लिए जायज और दुरुस्त नहीं है। तो इस महीने की फजीलत का एक पहलू, अहमियत का एक पहलू यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हज का सफर करने के लिए, उसका एहराम बांधने के लिए, हज का अमल शुरू करने के लिए अल्लाह ने इस महीने को मुकर्रर फरमाया है। इसलिए हमें इसका, इस महीने का ख्याल रखने की कोशिश करनी चाहिए। और इसके अलावा उलमाए उम्मत का इजमा भी नकल किया गया है कि इजमा है इस उम्मत के उलमा का कि ये हज के जो महीने हैं उनका दरमियानी महीना है। ये शव्वाल से हज का सफर शुरू हो जाता है और उसके बाद ये महीना आता है, तो ये हज के जो महीने हैं उनमें दरमियानी महीना है। इसकी अहमियत का ये पहलू है। अब सवाल ये पैदा होता है कि वाकई ये हुरमत वाला महीना है, अदब वाला महीना है, इंसान को गुनाहों से बचने की कोशिश करनी चाहिए, ज्यादा से ज्यादा नेकियां करने की कोशिश करनी चाहिए, पाबंदी करनी चाहिए अच्छे अमाल की, ये उसकी नियत होनी चाहिए, तो क्या वाकई हम कोई खास अमल इसमें अंजाम दे सकते हैं? नहीं, हमने उन अमाल में से जो अमाल हमारी शरीयत में साबित है, जिनका जिक्र हदीस के अंदर मौजूद, मैं सिर्फ एक हदीस आपके सामने जिक्र करता हूं। अनस इब्न मालिक कहते हैं, इन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतमरा अरबा उमर कुल्लुहुन फी ज़िलक़ादा इल्ला लती मा हज्जती। तो अनस कहते हैं कि अल्लाह के रसूल ने अपनी जिंदगी में चार उम्रे अदा किए, उनमें से तीन उम्रे आपने इसी महीने के अंदर अदा किए, सिवाय एक उम्रे के जो आपने अपने हज के साथ यानी ज़िलहिज्जा में अदा किया है। तो तीन उम्रे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस महीने में अदा फरमाए हैं। और आपको मालूम होना चाहिए कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने नबी के लिए इबादत के तौर पर जिस महीने को मुंतखब फरमाए, इसमें कोई शुबा नहीं है कि वो महीना उस इबादत के लिए अफजल महीना है, लेकिन इससे अफजल भी एक महीना है जिसमें उमरा करने की ज्यादा फजीलत है, और वो रमजान का महीना है। रमजान के महीने में उमरा करने का सवाब इस महीने में उमरा करने से ज्यादा रखा गया है, वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक मरफू हदीस है, उसकी रोशनी में आपने फरमाया है कि हज करने के बराबर सवाब मिलता है, या मेरे साथ हज करने के बराबर उसका अज्र व सवाब अल्लाह रब्बुल इज्जत के यहां दिया जाता है। तो यह फजीलत है कि इस महीने में अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी को तौफीक दे तो वो उमरा करने के लिए, अगर आसान हो सफर करना, हालात इजाजत देते हो, तो उमरा करने की इस महीने में फजीलत है और अहमियत है। लेकिन अब इसके अलावा क्या कोई और इबादत खुसूसियत के साथ रोजा रखा जा सकता है, या खुसूसियत के साथ कुछ अय्याम मुकर्रर करके उनमें नफल इबादत की जा सकती है?
शरीयत में ऐसी कोई नस मौजूद नहीं है, लेकिन इसके बावजूद चूंकि इस उम्मत का मिजाज है, हर महीने में कुछ ना कुछ इबादत लोग अपनी जानिब से ईजाद कर लेते हैं, अपनी जानिब से निकाल लेते हैं, या तो वो घड़ी हुई होती है या ज़ईफ अहादीस की बुनियाद, ज़ईफ अहादीस की बुनियाद पर उन आमाल को अंजाम दिया जाता है। एक हदीस में अभी कुछ मजामीन देख रहा था, अखबारात में आते रहते हैं, उनमें से एक हदीस ये जिक्र की जाती है कि अल्लाह के रसूल के पास एक शख्स आया, उसने पूछा कि मैं रोजा रखना चाहता हूं कि कितने रोजे रखूं। तो बहरहाल आखिर में अल्लाह के रसूल ने, जब उसने कहा कि मैं ज्यादा से ज्यादा रोजा रखना चाहता हूं, आपने फरमाया कि तुम हराम महीनों में 3 दिन रोजा रखो, हर महीने में 3 दिन रोजा रखो और 3 दिन छोड़ दो, फिर 3 दिन रखो, 3 दिन छोड़ दो, फिर 3 दिन रखो, जितने भी हराम महीने उनमें यह अमल तुम कर सकते हो। लेकिन ये हदीस उलमा के नजदीक ज़ईफ है, सनद के लिहाज से सही दुरुस्त नहीं। इसलिए हमें अपनी तरफ से कोई इबादत ईजाद करने की, कोई इबादत मुकर्रर करने की हाजत और जरूरत नहीं है। शरीयत ने हमारे ऊपर जितने आकाम वाजिब किए हैं या उनको मुस्तहब करार दिया है, अगर आप उन्हीं को अंजाम दे ले जाएं तो इसी में आपके लिए आफियत है, आसानी है, अज्र सवाब है। लेकिन आप अपनी जानिब से कोई चीज मुकर्रर करके मशक्कत में डालें, परेशानी में डालें, तकलीफ उठाएं, जहमत गवारा करें और इसके बावजूद आपको अज्र सवाब न मिले, इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है सल्लू का माराए तुमूनी उसल्ली, कि मुझे जिस तरीके से नमाज पढ़ते देखते हो उसी तरीके से नमाज पढ़ा करो। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके से हटकर कोई भी इबादत की जाए उस पर कोई अजर सवाब नहीं मिलता है। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें और आपको इस महीने का अदब करने की, एहतराम करने की और खुसूसियत के साथ जुल्म ज्यादती से, गुनाहों से बचने की, अब अपने आप को दूर रखने की तौफीक अता फरमाए, और जो फराइज और वाजिबात अल्लाह रब्बुल इज्जत ने 24 घंटे में हमारे ऊपर फर्ज की है, जो 5 वक्त की नमाजें हैं या दीगर आकाम है जो हमारे ऊपर लाजिम की है शरीयत ने खुसूसियत के साथ इन अय्याम के अंदर उनकी पाबंदी करने की और उनका हक अदा करने की तौफीक अता फरमाए। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर आपसे गुफ्तगू होगी। वा आखिरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।